दोस्तों हम जिस ब्रह्मांड में रहते हैं ये ब्रह्मांड बैकग्राउंड में लगातार एक नॉइस प्रोड्यूस करता रहता है जिसको जनरली हम साउंड के नाम से जाना जाता है। और दोस्तों यहाँ पे इंडिया के लिए प्राउड की बात तो ये है कि इस डिस्कवरी में जिस टेलीस्कोप ने एक मेन रोल अदा किया है वो है इंडियन टेलीस्कोप, जिसका नाम है जायंट मीटरवेव रेडियो टेलीस्कोप। जी हाँ दोस्तों, जिस साउंड की मैं बात कर रहा था उस साउंड की डिस्कवरी रिसेंटली ही की गई है और उसमें इंडियन टेलीस्कोप का एक की रोल था। इसके पहले दोस्तों 2016 में भी कयास लगाया जा रहा था कि शायद यूनिवर्स में बैकग्राउंड में एक हम टाइप का साउंड आता है, बट कंफर्म नहीं हुआ था क्योंकि हाई फ्रिक्वेंसी पर जो है ये साउंड ऑब्जर्व किया गया था। और जब किसी चीज़ को बहुत बारीकी से देखते हैं तो थोड़ा बहुत कुछ दिखता है तो कंफर्म नहीं कह सकते। बट दोस्तों इस बार लो फ्रिक्वेंसी पर ही इस टाइप के साउंड को ऑब्जर्व कर लिया गया है। इसी की वजह से कंफर्म हो गया है कि डेफिनेटली ब्रह्मांड में जो बैकग्राउंड है उसमें लगातार हम साउंड प्रोड्यूस होता रहता है।